तो एक के बाद एक और एक के बाद फिर से एक, भैया हमसे तीसरा सिस्टम ये लेके जा रहे हैं। और हमेशा जब भी आए हमेशा खुश होके गए, क्यों भैया? तो भैया तीसरी बार हमसे सिस्टम लेके जा रहे हो आज। हम इनको i5 का 6 जनरेशन चाहिए, 8 GB रैम और 256 GB SSD चाहिए। तो मैं तो कॉन्फ़िगरेशन आपको बता रहा हूँ, बाकी जब असेंबल हो जाएगा आप अंदर डिस्प्ले में देख लीजिएगा कि सही में हमने भैया को कॉन्फ़िगरेशन दिया है या नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने डिस्प्ले में ला चुका, विंडोज इसमें इंस्टॉलेशन हो चुकी है। i5 का 6 जनरेशन होगा, 8 GB रैम है और 256 GB SSD है। तो भैया जो मैंने कॉन्फ़िगरेशन आपको लिख के दिया था आपको वही मिला यहाँ पे भी। थर्ड टाइम है बट मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। और मतलब मार्केट में बहुत अच्छा रेट मिलता है यहाँ से, और मतलब जेन्युइन प्रोडक्ट है, सामने ही इंस्टॉलेशन करते हैं और सारा सेटअप सामने होता है, कोई बैक साइड कुछ काम नहीं होता है।